बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। तो आज की जो हम वीडियो स्टार्ट कर रहे हैं वो है बूस्टर जनरेटर फिट करने का तरीका। ये देखें, ये बूस्टर वाला जनरेटर है। ये देखें, इसका हमने कम्यूटेटर जो है नया लगाया है और इसके कार्बन, और ये देखें इसकी इलेक्ट्रीफायर प्लेट और इसका कड़ा, और ये है इसका बूस्टर। तो इसको किस तरह फिट करना है तो उसका मुकम्मल तरीका आपको बताएंगे। तो प्लीज़ अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारी वीडियो वॉच करना, कमेंट करना और बेल आइकन का बटन दबाना ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ये इलेक्ट्रीफायर प्लेट वाले 2 बोल्ट ये आपने पहले टाइट कर देना है।
इस तरह प्लेट को सीरीज कर चेक कर लें। और इस तरह इसका शोला भी चेक कर लें। ऑयल शॉर्ट नहीं होनी चाहिए। तो ये अर्थ वाली जगह है कटआउट की, यहाँ आपने रेगमाल लगाना है ताकि इसके ऊपर कोई कार्बन वगैरह ना हो। और ये है इसकी बत्ती वाली लुप्पी कटआउट की।
तो ये आपने बूस्टर वाली जगह अच्छी तरह साफ़ कर लेनी है और उसके बाद आपने सिलिकॉन लगानी है। और इस तरह बूस्टर के बोल्ट अच्छी तरह टाइट कर दें। और इस तरह तीनों बोल्ट जो है बराबर टाइट करने हैं अपने। तो ये था बूस्टर जनरेटर फिट करने का मुकम्मल तरीका। तो प्लीज़ अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट करना, शेयर करना और बेल ऑन का बटन दबाना ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो नेक्स्ट वीडियो तक इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।